हे गाइस, लड़ियां हाथ में देख के ये मत सोचिएगा कि मैं दिवाली की दोबारा प्लानिंग करूँ, बिल्कुल भी नहीं। शादी का घर है और मुझे मिल गया कि बेटा आपको लड़ियां लगानी है, और मैं ये बोल रही हूँ कि मुझे ना चाय दी ना कुछ दिया, बस काम पे लगा दिया। और ना मुझे कोई हेल्प के लिए कोई बंदा भी नहीं था कि भैया कितनी लेंथ चाहिए। मैंने थोड़ा तभी जुगाड़ लगाया, और जुगाड़ लगाने के बाद मैंने लड़ियां लगाई। घंटों मेहनत करने के बाद लुक कुछ ये था, और एकदम दिल को सुकून मिल गया। मेहनत का फल मीठा की जगह लाइट लाइट था और एकदम सुंदर लग रहा था। बिल्कुल शादी की घर वाली वाइब्स दे रहा था। एंड मैं इसमें आपको दिखा रही हूँ कि भैया देखो कैसी लग रही हूँ मैं इन लाइट्स के लुक में। और आपको ये लाइट्स कैसी लगी? घंटों जद्दोजहद मेहनत के बाद ये देखने को मिला है, आप बताओ कैसे लगा।